सामीन मुकर्रम, मैं तो टर्के की चोट का कहता हूँ, कुरान हदीस और इस्लामी उलूम व फनून से मुस्लिम मुआशरे के रब्त व ताल्लुक को कायम रखने का वाहिद ज़रिया यही मदारिस है। मसाजिद के लिए असातिज़े किराम और मुदर्रिसीन को फराहम करने का फरीज़ा भी यही मदारिस अंजाम दे रहे हैं। इस्लामी तालीमात की रोशनी में ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में अवाम के लिए दरपेश मसाइल की फिक्री हल के लिए दारुल इफ्ताह का क़याम और इसके लिए माहिर उलमाए किराम और साहिब बसीरत मुफ्तियान किराम को फराहम करने का फरीज़ा भी यही मदारिस अंजाम दे रहे हैं। इस्लामी अमवाल के लिए मुआशरे में मुख्तलिफ सिमत मुख्तलिफ तौर और तरीके से होने वाली कोशिशों का मंबा भी यही मदारिस है। चुनांचे तस्नीफ और तालीम का मैदान हो या दावत और तबलीग का, वाज़ और खिताबत की रज़मगाह हो या खानकाह का सुफियाना निज़ाम, इन्हीं मदारिस की तामन से ही फूट रही है।